इतना अच्छा खासा जॉब मिला था आपको, अब आपका जॉब गया ना भाई। रिश्वत के चक्कर में भाई इनका जॉब चला गया। एक बार वीडियो देख लीजिए भाई, रिश्वत ले रही थी ये पुलिस वाली और पकड़ी गई। पकड़ने के बाद भाई इसका भाई अब जो वर्दी है अब भाई छीन लिया जाएगा भाई। इसी के चलते भाई आप लोग रिश्वत ना लीजिए। अगर आप रिश्वत लेते पकड़े गए तो भाई आपकी वर्दी भी जा सकती है।